केम छो। कैसे हो आप सभी? आप सभी के रजिया की राजधानी में स्वागत है। तो चलिए आज मैं बनाने जा रही हूँ खांसी की दवा। जो होममेड जो खांसी का आदमी घर में बनाकर खाता है, हम लोग खाते हैं, तो उससे कैसा भी खांसी जुकाम हो सही हो जाता है। तो चलिए आज मैं बनाने जा रही थी, थोड़ा मन की चलो आज आपके साथ वीडियो शेयर करती हूँ। तो चलिए बनाती हूँ। घर में अगर बच्चे दवा से करते हो इनका तो बनाइए ये नुस्खा, खिलाइए। एकदम 2 से 4 दिनों में, 2-3 दिनों में फर्क आराम से पड़ जाता है। सुबह शाम में 1 चम्मच लीजिए, खिलाइए। बच्चे हलवा समझ के खा भी लेंगे और खांसी भी ठीक हो जाएगा। तो चलिए लेट्स गो। चलिए मेरे किचन में। ये देखिए मैंने छुहारे ले लिए हैं 150 ग्राम। उसको मैंने भिगो दिया था 3-4 घंटे, और इसको ऐसे करके उसके ऊपर का मुंडी और बीज दोनों निकाल दिए हैं। जैसे ये इसका जो रहता है वो निकाल लीजिए, और ऐसे चीरा लगाइए, इसमें से बीज निकाल लीजिए। ऐसे चेक भी हो जाता है कि अंदर साफ सुथरा है या कुछ। और ये अब इसको मिक्सी में मैं बिना पानी डाले पीसेंगे। ये है, और इतना नारियल है आधा से थोड़ा सा ज़्यादा, इसको छील कर जैसे कि ऊपर से काटिएगा तो वो काला काला होता है। ये इसको स्किन हटाकर अंदर से ये वाइट वाले लेने हैं। तो चलिए मैं छील कर ये ले ली हूँ। दोनों को बगैर पानी का पीसेंगे। ये देखिए पिसा गया। ये छुहारे देखिए, मतलब कि खूब एकदम बारीक नहीं, हल्का सा दाना सा होना चाहिए। और ये नारियल भी पिसा गया। अब ये देखिए मैं इसमें देसी घी डालती हूँ, 2 चम्मच डालूंगी। अगर आप चाहे तो भी इसमें तेल में मत बनाइएगा, क्योंकि ये फायदा तभी करता है जब ये देसी घी में बना हो अच्छी तरह से। क्योंकि इसमें 3 चीज ही लगते हैं बस। छुहारे जो भिगो कर रखे, वो नहीं, खजूर नहीं लेना है, छुहारे लेना है, और नारियल और देसी घी। बस 3 चीज ही लगता है इसे बनाने में। और बच्चों को कैसा भी खांसी हो ये एकदम आराम आ जाता है। बड़े भी खा सकते हैं, जैसे छोटे बच्चे खा सकते हैं 1 चम्मच सुबह 1 चम्मच शाम, तो बड़े 2 चम्मच ले लेंगे। लेकिन आराम बहुत अच्छा था, देसी इलाज है। ये देखिए मैंने छुहारे डाल दिए, इसको भूनेंगे। और हाँ, ये एक चीज़ और लगता है इसमें, दूध। तो अभी दूध अभी नहीं डालूंगी, अभी इसको थोड़ा सा भून लेती हूँ। आराम से भून लेंगे, फिर बाद में इसको थोड़ा सा पकने के लिए दूध डालूंगी 1 गिलास। तो इसको पहले भून लेते हैं। ये डालूंगी, इसको थोड़ा सा भून लूँगी, फिर वो नारियल डालूंगी, उसको भी भून लूँगी। तब आपको दिखाती भी रहूँगी साथ साथ में। इसमें चीनी वगैरह नहीं डालता है, क्योंकि ये छुहारे वैसे ही बहुत मीठे होते हैं। ये देखिए, और इसमें डालते हैं नारियल। अब इसको डालकर ज़्यादा नहीं भूनना, लेकिन फिर भी 2 मिनट तो ज़रूर लगेंगे भूनने में। 2 मिनट तक भूनना है इसको, मीडियम में फ्लेम करके। हाई मत रखिएगा, नहीं तो जल जाएगा। तो मीडियम फ्लेम रख करके तो भूनिएगा इसको। तो चलिए मैं भूनती हूँ, मिलती हूँ 2 मिनट के बाद भूनने। ये देखिए हो गया भूनते हुए इतना देर, लेकिन लग रहा है ना कि जैसे घी कम है, तो 1 चम्मच मैं और डाल दे रही हूँ। घी की कमी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि ठंड का मौसम है, और इससे आदमी का ये बच्चे खाएंगे तो इससे ताकत भी अच्छी आती है। देसी घी और छुहारे ये सब खाना चाहिए ठंड के दिन में। इससे ठंड भी बच्चों को नहीं लगती, और फ़ायदा भी करता है सर्दी जुकाम हुआ हो तो। चलिए इसमें भुनना हो गया है मेरा। ये देखिए भुना गया। अब मैं इसमें दूध डाल देती हूँ, और थोड़ा सा आवाज़ें आ रही है जैसे कि बच्चे गली में खेल रहे हैं। तो पूरा 1 गिलास दूध डाली हूँ, ये देख लीजिए गिलास। और बच्चे खेल रहे हैं, और फिर आजकल इलेक्शन के टाइम है, तो वो भी बार बार कभी कोई आ रहा है गली में, तो वो भी बहुत आवाज़ आ रहा है। तो थोड़ा सा इग्नोर कर लीजिएगा, एडजस्ट कर लीजिएगा इसमें, और वीडियो पूरा देखिएगा। चलिए इसको एकदम सिम पर कर दे रही हूँ। सिम पर करके इसको सारा दूध सुखा लूँगी।
मैं भूलकर सीम बोल दी हूँ, मतलब सीम में ज़्यादातर हर जगह के लोग नहीं समझते। सीम मतलब स्लो पे, एकदम स्लो पर की हुई हूँ, स्लो पर करके इसको सूख जाएगा तो साथ साथ में मैं इसको भून भी लूँगी। तो चलिए, ये देखिए दूध सारा सूख गया। अब सूख गया तो अब मैं इसको भून लूँगी अच्छी तरह, क्योंकि इसे गीले रहेंगे तो फिर वो जल्दी ख़राब हो जाएंगे। ये इस किसी एयरटाइट डब्बे में रखिए, फ्रिज में रख लीजिए, आराम से खाते रहिए। नहीं तो बाहर भी रखिएगा तो बाहर भी चल जाएगा, 2-4 दिन, हफ्ता दिन तक तो चल ही जाएगा। फ्रिज में रखकर महीनों तक आदमी स्टोर कर लेता है, खाता रहता है। तो इसको, अभी ठंड का दिन है, ख़राब होने का ज़्यादा ये नहीं है। गर्मी के दिन में जल्दी ख़राब होने का डर रहता है। गर्मी के दिन में वैसे भी ये सब यूज नहीं किया जाता, क्योंकि छुहारे गर्म होते हैं, उसमें फिर और भी बहुत कुछ डलता है। ये सर्दी के दिन के लिए बना रही हूँ। सर्दी अगर गर्मी में बनाइएगा तो कम यूज करना पड़ता है। फिर 1-1 चम्मच बड़ों के लिए होता है, बच्चों के लिए आधा चम्मच ही बहुत है। लेकिन अभी ठंड का दिन है तो 1-1 चम्मच चला जाएगा। आराम से खाइए और खांसी को दूर, बहुत दूर छोड़ कर आइए, उसको भगाइए उसको। ये देखिए सारा दूध गायब और ये भी भुना गया। चाहे तो और भून सकते हैं, लेकिन मैं पहले भून चुकी थी, इसलिए मैं कम ही भूनूंगी। जो पहले नहीं अगर भून पाए हो तो अभी ज़्यादा भून देना थोड़ा, लेकिन अभी ऐसा ही ठीक लगेगा। इससे ज़्यादा भूनूंगी तो थोड़ा टेस्ट चेंज हो जाएगा, तो इसलिए इतना काफ़ी है भूनना। चलिए अब मैं फ्लेम ऑफ करती हूँ और फिर आपसे मिलती हूँ। देखिए हो गया तैयार, और बनाइए, बच्चों को खिलाइए, इससे ताकत भी मिलेगा और सेफ रहेंगे बच्चे। ठंड के दिन में गर्मी भी बनी रहेगी, ठंड नहीं लगेंगे बच्चों को, सर्दी जुकाम नहीं होगा, जिसको होगा वो ठीक हो जाएगा। तो चलिए बनाइए, हम तो बनाते हैं, खाते हैं और खिलाते भी हैं बच्चों को। आप भी बनाइए, खाइए और खिलाइए। और रेसिपी अच्छा लगे तो शेयर करिए, लाइक कमेंट जरूर करें। और हाँ, जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, सब्सक्राइब फ्री है। आइए और एक राजधानी में टेस्टी खाने का लुत्फ उठाइए। और एक कभी कभी बीच में मैं घरेलू नुस्खे भी डालती रहूँगी, वो भी आप देखिए, अच्छा बनेगा। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलेंगे न्यू रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।